बार की बात है, एक बंदर को केले खाने का बहुत शौक था। उस पेड़ पर बैठकर बड़े मजे से केले खाता था। लेकिन एक दिन कुछ ऐसा हुआ जो बड़ा मजेदार था। जैसे ही उसने केला खाया, छिलका नीचे फेंक दिया, पर नीचे फिसलन हो गई। फिर दूसरा बंदर आया और धड़म से केले के छिलके पर फिसल गया। फिर क्या, सब बंदर एक एक करके छिलके पर फिसलने लगे और ये खेल बन गया उनका नया टाइम पास। तो भैया, सीख मिली। केले खाओ लेकिन छिलका सही जगह फेंको, वरना खेल बन जाएगा फिसलने का।